मेरा वक्त वहीं रुका हुआ है जब उसे मैंने वो आखिरी बार देखा था। मुझे नहीं पता वो कैसी दिखती है या कैसी लगती है। मुझे तो वही चेहरा याद है जब उससे मैं आखिरी बार मिला था। चेहरे पे अलग चमक थी उसके, ऐसी कि मानो शाम को बाहर निकले तो सुबह करते। आंखों में ख्वाब से ज्यादा राज भरे थे। दिखती तो सबको होगी पर नजर केवल आती थी मुझे। हवा से जब उसके बाल बिखरते थे ना, परेशान होकर उन्हें उसे बांधना ही पड़ता था। मैं फिर भी कहता था आजाद रहने दो उन्हें, क्योंकि वो नजारा कभी कभी तो देखने मिलता था। काली काली आंखें उसकी काजल के साथ और खूबसूरत लगती थी। बड़ी बड़ी सी आंखें उसकी चश्मे हटाने के बाद छोटी सी लगने लगती थी। कंधे से थोड़े नीचे तक बाल उसके बिखरे रहते थे। चेहरा चांद सा था ही उसका, और उस पे भी सितारों के टुकड़े रहते थे। गुलाबी होठों को अपने दांतों से जब कुछ सोचते हुए मसलती थी, सोचते सोचते चेहरे के अपने कितने ही भाव बदलती थी। उसे तैयार होने का बस बहाना चाहिए, वो सूट पहन ले या साड़ी, कहर तो मचना ही रहता था। माथे पे बिंदी, कानों में झुमका और दोनों हाथों में दो दो चूड़ियां। तारीफ के लिए शब्द मिलते ही नहीं थे। मैं बेहोश सा बस देखता रहता था। वो मुस्कुराती थी बिल्कुल बेपरवाह सी होके। बचपना उसका हर वक्त में शामिल होता था। बस अपनी अदाओं को श्रृंगार सा पहन के रखती थी। नजरें हटाना उससे खुद सोचो कितना मुश्किल होता था। मुलायम से हाथ उसके मैं इस उम्मीद में पकड़ता कि शायद मेरी और उसकी लकीरें हमेशा के लिए जुड़ जाएं। थोड़ा सा पागलपन उसमें था और थोड़ा सा पागलपन मुझ में। वो चाहती थी सफर जल्दी कटे, मैं चाहता था ये वक्त यहीं रुक जाए। आवाज में इतनी मिठास थी उसकी कि मन करता था बस सुनते जाऊं। कभी कभी तो जान के अनसुना करता था उसे कि उसकी जुबान से नाम अपना मैं बार बार सुन पाऊं। बस गाने की धुन बजने की देर थी। नाचना तो वो जानती शुरू से ही थी। दुनिया की परवाह थोड़ी कम ही है उसे, वो बिल्कुल मुझे मेरे जैसी लगी थी। पांच तो शायद और पतली सी, वो बड़ी प्यारी सी थी। गोरी सी, वो नाजुक सी और सबसे परे सी थी। वो आज भी ऐसी ही होगी, मुझे पता है ये ही सच है। तारीफ में उसकी और क्या ही कहूँ। वो चश्मिश है, खूबसूरत है। वो चश्मिश है, वो खूबसूरत है। कितने दिन हो गए ना तुमसे बात नहीं की, या यूं कह लो कि तुमने बात नहीं की।